दोस्तों ये स्प्लेंडर 2017 मॉडल और आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं कैसी क्या हाल बना रखा है। इस बाइक में कुछ नहीं है, ये समझ लीजिए। ये लीवर भी अभी हमने इसके अंदर डालने हैं और आप इसकी कंडीशन देखिए, बिल्कुल डैमेज कुछ नहीं है, आगे से पीछे तक कुछ नहीं मिलेगा आपको देखने में इसमें। और फिलहाल इसके अंदर हम इंजन का काम कर रहे हैं, आपको इंजन का काम दिखाते हैं। तो दोस्तों ये इंजन के इसके पार्ट हैं, ये हमने इसके वॉशिंग करके अभी धर रखे हैं और इसका इंजन जो फिटिंग है वो हम कल करेंगे और आपको मैं दिखाता हूँ इसका बाकी सामान जो जो हमने इसके अंदर पार्ट डालने हैं। तो दोस्तों ये है इसका सारा सामान। ये हेडलाइट कान, ये टाइमिंग किट, ये भी कान है, ये क्लच प्लेट, ये गेयर सिलेक्टर, ये गेयर सिलेक्टर, हेडलैम्प फोनिक्स की। और दोस्तों ये गियर की गिरारी, थर्ड गियर की गिरारी है, ये दोनों थर्ड गियर की गिरारी। बोच का स्पार्किंग प्लग, जीपीटी गिरारी, कैस्ट्रॉल एक्टिव ऑयल। मैं हमेशा आपको बताता हूं दोस्तों कि जब भी आप सर्विस करवाते हैं तो अपनी बाइक के अंदर अच्छा ऑयल डलवाएं। और ऑयल कौन सा है, या तो आप कैस्ट्रॉल का डलवाएं या फिर आप मोटूल कंपनी का डलवाएं, दोनों ऑयल बेस्ट है। ये दोस्तों पेट्रोल पाइप भी चेंज करना बहुत ज़रूरी है सर्दी के अंदर। ये बॉन्ड 696। और दोस्तों ये प्लग कैप, ये बिल्कुल ओरिजिनल कैप है और आप ओरिजिनल कैप डलवाते हैं तो आपको जब वॉशिंग करवाते हैं बाइक की तो आपको स्टार्टिंग ट्रबल की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और दोस्तों ये हेडलैम्प है लुमैक्स की। और दोस्तों ये हेडलाइट स्टैंड, ये भी इसके अंदर डलेगा। और दोस्तों इसके अंदर तीनों वायरें डलेंगी। ये हमारी एस्केलेटर केबल है, ये क्लच केबल और ये ब्रेक केबल जो आपको दिख रही है, ये ब्रेक केबल है। तो दोस्तों मैं आपको बताना क्या चाहता था कि कहने का मतलब ये कि जब भी आप बाइक का काम करवाते हैं, जो भी पार्ट डलवाते हैं, तो वो पार्ट ओरिजिनल हो। इससे आपकी जो बाइक है एवन कंडीशन में हो जाएगी और लंबे टाइम तक आपको कोई परेशानी नहीं होगी। जब भी आप गाड़ी का काम करवाएं तो ओरिजिनल पार्ट ही डलवाएं। और बाकी मैं आपको इसका रिव्यू दिखाऊंगा सेकंड पार्ट में, जब ये बाइक